London 12, 2022. Absolutely snowstorm in UK 2022. London heavy snowfall in 2 days. Footage from London in snowfall 2022 today. Huge crazy snowfall in London, UK. 2022 snowstorm in London, UK. इस वीडियो में जो है लंदन यूके से आपको फुटेज दिखा रहे हैं स्नो के क्रेजी snowstorm winter snowstorm coming winter in London UK 2022 December 12 स्नो इन लंदन। आपको जो है फुटेज दिखा रहे हैं लंदन से। वीडियो को जो है लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप तक जो है आने वाली अपडेट पहुंचे। तो स्नो के जो है फुटेज हैं, आप इस वीडियो में फुटेज देख सकते हैं लंदन में स्नो की क्या सूरत हाल है। अगर आप सफ़र करना चाहते हैं हाईवे पे तो एहतियात से आराम से सफ़र करें, क्योंकि हाईवे पे फिसलन बहुत ज़्यादा होती है। एहतियात लाजमी किया करें। थैंक यू। बाय।